Assalamu alaikum. Namaste. My name is Akbar Haider. Most of you know me. And this is the second talk we are having this semester as part of the Hindi-Urdu flagship program, which we started last year at the University of Texas. Our director, Saab Herman Van Offen, is here. So if you have questions about the program, you can talk to him after Mustafa Saab's talk is over. This is a very selective undergraduate language program that we started, and we are very proud of our students, all of whom are here this evening. And it's my honor to introduce one of the foremost writers of Urdu, Mr. Mustafa Hussain, who hails from my native region of Hyderabad. Mustafa Saab is truly one of the few humor writers who makes full use of subtlety. And people who have commented on his art have often talked about how his art is basically reflective of that great aesthetic tradition of Urdu poetry. One of the cherished devices we have in Urdu poetry is this device of mani afrini, which is, if you ask somebody what makes poetry good, an aesthete would tell you that it should be able to generate many, many meanings for many different people. So the meaning of poetry should never be frozen. And in a similar way, Mustafa Saab, through his prose, writes in a way that can not only be seen as humorous, but something provocative, something incisive, something that's extremely thought-provoking. This is provocative. I want to say a few words about his many, many publications. He has written hundreds of articles and many books, starting with Takalluf Bartaraf, which he published in 1968. Then he went on to write 18 more very important books. And in addition to that, he has also worked for the radio stations and television stations in India. He was responsible for producing a very critically acclaimed TV serial produced by ETV Urdu, Ajab Mirza, Ghazab Mirza. He has also organized several conferences on the topic of humor and wit. The first All India Conference of Humor Writers in Urdu was organized in 1966 under his auspices. And then one of the things that many Hyderabadis know about him is that he was one of the founders of an extremely important progressive literary organization in Hyderabad, Zinda Dilane Hyderabad. He was one of the founders of that institution. Mustafa Saab has also received numerous awards, some of which I can list, but others you can go and Google his name and you'll find the list. He was the first recipient of the prestigious Ghalib Award in 1984. He was also awarded the Mir Taqi Mir Award, and this is an award given in the United States in 2006. And perhaps the award that really shines as a star on his CV is the Padma Shri Award that he got from the Government of India in 2007, one of the highest literary, or for that matter, any award that the government gives out. What I want to do is conclude my introduction with the words of a prominent literary critic of Urdu, Kanhaiya Lal Kapoor, and I want to basically invoke Mr. Kapoor's words in praise of Mustafa Saab. I think that's an apt introduction for him. So this is what Kanhaiya Lal Kapoor has to say. Takalluf bartaraf, khoob likhte hain aap, wah wah, dusron ki inteha aapki ibtida. Let's cut to the chase. He writes well. Bravo.
The limits of others are his beginnings. So it's my honor now to present Mr. Mujtaba Hussain to you. I'm very grateful to the University of Western Institute, the Department of English and Hindi, for inviting me to this meeting. I'm not a speaker, I'm a creative writer, and I know how to write, but I'm not a speaker. The other day in Virginia University, I quoted Mushtaq Yusufi, who once said, that if a man becomes a professor in life, तो वो जिंदगी भर प्रोफेसर ही कहलाता है, चाहे बाद में वो समझदारी की बातें ही क्यों ना करे। I'm not a scholar, I'm simply a creative writer. I've been writing for the last 50 years, I think, for the last 50 years. I was in Delhi for 35 years. I was associated with the National Council of Education, Research and Training. I was heading the Department of Urdu in the National Council of Education. I'll read first some of my articles, as Heather has told me. It would be better if I recite some of my essays, two of my essays, which are included in the syllabus of the Texas University also. So I'll first start with this, and then during the question hour, if you want to ask certain questions, I may be able to explain. As I told you that I am not a scholar and an academician, I am not an academician, simply a humor writer. And I will say a few words about my humor writing at the end, after reciting these two or three, whatever you may, up to what you want to listen to. Ek pehla mazmoon main aapki khidmat pe pesh kar raha hu, iska unwan hai, Hindi ke bhi साहब यहाँ बैठे हैं जो डिपार्ट डायरेक्टर हैं, हमारे बड़े खुशी भी, मैं हिंदी में भी, आई हैव बीन पब्लिश्ड इन हिंदी ऑल्सो, सेवरल बुक्स हैव कम आउट, एंड आई डोंट नो व्हाई, यू नो देयर इज नो बुक इन द यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास, दो उर्दू बुक्स आर अवेलेबल, डॉक्टर अकबर हैज टोल्ड मी दैट उर्दू बुक्स आर अवेलेबल, बट आई विल सी एंड आई विल ट्राई टू सेंड यू नो सम ऑफ माई बुक्स टू द यूनिवर्सिटी ऑफ। इसमें दीमकों को, उर्दू का जो हाल हिंदुस्तान में है, जो भी सिचुएशन है उसको होके, उसका जो उर्दू में अच्छी हालत उर्दू की नहीं है, वहाँ तो मैंने एक फैंटेसी लिखी थी एक बार, यूनिवर्सिटियों में जहाँ भी जाइए, लाइब्रेरियों में, तो उर्दू की किताबों में, तो एक दीमक जिसको कहते हैं, वो वाइट आर्म जिसे कहेंगे टर्माइट जो है, वो किताबों में आजकल ज़्यादा होती हुई, तो वहाँ एक मेरी आई मेट ए दीमकों की मलिका, द क्वीन ऑफ वाइट हैंड। एक जमाना था जब मेरा ज्यादातर वक्त लाइब्रेरियों में गुजरता था, लेकिन जब मैंने देखा कि समाज में जाहिल तरक्की करते चले जा रहे हैं और ऊंची ऊंची कुर्सियों पर कब्जा जमा चुके हैं, तो मैंने सोचा कि लानत है ऐसे इल्म पर जिससे इल्म की प्यास तो भले ही बुझे लेकिन पेट की आग न बुझे पाए। मुल्क की यूनिवर्सिटियों पर गुस्सा भी आया कि अगर वो इल्म को फैलाने के बजाय जहालत को ही आम करने का बेड़ा उठा लेती तो आज मुल्क न जाने कितना तरक्की कर लेता। इस ख्याल के आते ही मैंने लाइब्रेरियों को खैरबाद कहा और फिर कभी उनकी तरफ आंख उठाकर भी ना देखा। मगर पिछले दिनों बात कुछ यूँ हुई कि मैं अपने एक दोस्त के साथ कहीं जा रहा था, रास्ते में उसे अचानक एक ज़रूरी काम याद आ गया, उसने कहा कि वो 2 घंटों में वापस आ जाएगा, तब तक मैं यहीं कहीं उसका इंतज़ार करूँ। सामने एक पार्क था, सोचा कि चलो यही वक्त गुजार लूँ, लेकिन इस उम्र में नौजवानों की खुशगवार मसरूफियतों और नाखुशगवार हरकतों में मुखिल होना पसंद ना आया। सामने एक होटल था जहाँ न्याय ऊंची आवाज़ में मौसीकी को बजाकर ग्राहकों को होटल के अंदर आने से रोका जा रहा था। अब वो पुरानी लाइब्रेरी ही बराबर में रह गई थी जिसमें मैं अपने ज़माने जाहिलियत में नहाय पाबंदी से जाया करता था। ख्याल आया कि चलो आज लाइब्रेरी में चलकर देखते हैं कि किस हाल में है यारा ने बताया। अफसोस हुआ कि अभी वहाँ कुछ लोग इल्म की दौलत को समेटने में मसरूफ थे। मैंने सोचा कि क्यों ना उर्दू किताबों की वर्गर्दानी की जाए। चुनाचे जब मैं लाइब्रेरी के उर्दू सेक्शन में दाखिल हुआ तो यूँ लगा जैसे मैं किसी भूत बंगले में दाखिल हो गया। मैं डर सा गया, लेकिन डरते डरते मैंने गर्द में अटी हुई
हुलिया के मीर खोली तो देखा कि इसमें से एक मोटी ताजी दीमक भागने की कोशिश कर रही है। मैं उसे मारना ही चाहता था कि अचानक दीमक ने कहा, खबरदार जो मुझे हाथ लगाया हो, मैं दीमकों की मलिका हूँ, बाअदब बामुला ऐसा होशियार। अभी अभी मोहम्मद हुसैन आज़ाद की आबे हयात का खात्मा करके यहाँ पहुँचे। जिसने आबे हयात पी रखा हो उसे तुम क्या मारोगे? खातिर से दबने वाले ऐ आसमां नहीं हम। दीमक के मुंह से उर्दू मिसरे को सुनकर मैं खुचका सा रह गया। मैंने हैरत से कहा, तुम तो बहुत अच्छी उर्दू बोलती हो, बल्कि उर्दू शेरों पर भी हाथ साफ कर लेती हो। बोली, अब तो उर्दू अदब ही मेरा ओढ़ना बिछोना बनकर रह गया है। पूछा, क्या उर्दू जबान तुम्हें बहुत पसंद है? बोली, पसंद नापसंद का सवाल तो बाद में पैदा होता है। ज़िंदगी में सबसे बड़ी अहमियत आराम और सुकून की होती है, जो मुझे यहाँ मिल जाता है। क्या उर्दू अदब, मैंने पूछा, लेकिन तुम्हें यहाँ सुकून किस तरह मिल जाता है? क्या उर्दू अदब का मुताला इतना सुकून परवर होता है? बोली, इन किताबों को पढ़ने के लिए अब यहाँ को आता ही नहीं है। मुझे तो यूँ लगता है जैसे ये सारी किताबें मेरे लिए फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का दर्जा रखती है। मुझे तो यकीन है कि तुम जो अब यहाँ आए हो तो तुम भी किताबें पढ़ने के लिए नहीं आए हो, कहीं तुम मुसन्निफ तो नहीं हो? मैंने हैरत से पूछा, तुमने कैसे पहचाना कि मैं मुसन्निफ हूँ? बोली, मैं तुम्हें अच्छी तरह जानती हूँ, एक रिसाले की बर्फनोशी करते हुए मैंने तुम्हारी तस्वीर देखी थी, बल्कि तुम्हारी थोड़ी सी तस्वीर खाई भी थी, एकदम बदजायका और कड़वी कसीली निकली, हालांकि वो तुम्हारी नौजवानी की तस्वीर थी, फिर भी इतनी कड़वी कि कई दिनों तक मुँह का मजा खराब था। मैं तो बड़ी मुश्किल से सिर्फ तुम्हारी आंखें ही खा सकी थी, क्योंकि तुम्हारे चेहरे में खाने के लिए बताई क्या है। तुम उर्दू के मुसन्निफों में यही तो खराबी है कि तस्वीरें हमेशा अपनी नौजवानी की छपवाते हो और तहरीरें बच्चों की सी लिखते हो। और हाँ, खूब याद आए, तुमने सर सैयद अहमद खां को दाढ़ी के बगैर देखा है? नहीं देखा तो आसार-ए-सनादीद की वो किताब देख लो जो सामने पड़ी है। एक दिन ख्याल आया कि सर सैयद दाढ़ी और अपनी मखसूस टोपी के बगैर कैसे लगते होंगे। इस ख्याल के आते ही मैंने बड़े जतन के साथ सर सैयद अहमद खां की सारी दाढ़ी नहायत एहतियात से खा ली, फिर टोपी का सफाया किया। अब जो सर सैयद अहमद खां की तस्वीर देखी तो मामला वही था कि खैर तस्वीर के पर्दे में भी उड़िया निकला। अब ये तस्वीर मेरे आर्ट का नादिर नमूना है। मैंने कहा, तुम तो आर्ट के बारे में भी बहुत कुछ जानती हो। बोली, जब आदमी का पेट भरा हो तो वो आर्ट और कल्चर की तरफ राजी होता है। मैंने देखा कि कीड़े मकोड़ों का पेट भर जाए तो वो भी यही करते हैं। तब एहसास हुआ कि इंसानों और कीड़े मकोड़ों में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। खैर, अब तो तुम लोग भी कीड़े मकोड़ों की तरह ही ज़िंदगी गुजारने लगे हो। मैंने कहा, अब जबकि तुमने खासे उर्दू अदब को चाट लिया है तो ये बताओ, ये तुम्हें कैसे लगता है? बोली, शुरू शुरू में ये मेरे पल्ले नहीं पड़ा, बड़ा रियाज किया, पुराने शायरों के दीवान चाटे। मुश्किल ये हुई कि मैंने सबसे पहले दीवान गालिब पर हाथ साफ करने की कोशिश की, खाक समझ में ना आया, लिहाजा मौलवी इस्माइल मेरेठी की आसान और दूध हजम नज़्में पहले नोशीजान की। फिर वो क्या कहते हैं, आपके मफलर वाले शायर वही जो पानीपत में रहते थे मगर वहाँ की जंगों में शरीक नहीं होते थे, अरे अपने वही मौलाना हली, उनकी नसीहत हमें सारी पड़ी, शायरी कम करते थे नसीहत ज़्यादा करते थे। वो तो अच्छा हुआ कि तुम लोगों ने इनकी नसीहत पर अमल नहीं किया, अगर किया होता तो आज तुम्हारे गले में भी रिवायात का एक बोसीदा सा मफलर होता। अब तो खैर से सारा ही उर्दू अदब मेरी मुट्ठी में है, सबको चाट चुकी हूँ। एक बार गलती से जोश मलियाबादी की एक रुबाई चाट ली, तबीयत में ऐसा भूचाल आया कि सारा उर्दू दाते से बाहर होने लगा। इसके असर को जाहिर करने के लिए चारों नाचार जानिसार अख्तर की घर आंगन वाली शायरी चाटनी पड़ी। वैसे तो मैंने दुनिया की कमोबेश सारी ही जबानों की किताबें चाट ली हैं, लेकिन उर्दू शायरों में ही ये वस्त देखा कि अपने माशूक को कभी चैन से बैठे नहीं देते। कोई माशूक के गेसू संवारना चाहता है तो कोई उन्हें बिखेर देना चाहता है, कोई वसल का तालिब है तो कोई हिजर की लज्जतों में संसार रहना चाहता है, कोई माशूक को कोठे पर बुलाने का कायल है तो कोई उसका दीदार भी यूँ करना चाहता है जैसे चोरी कर रहा हो। तुम लोग आखिर माशूक से चाहते क्या हो, उसे हज़ार तरह परेशान क्यों करते हो? उर्दू शायरी में
माशूक खुद शायर से कहीं ज्यादा मशहूर नजर आता है। ये बात किसी और जबान के माशूक में नजर नहीं आई। उर्दू शायरों का इश्क भी अजीब और गरीब है। इश्क करना हो तो सीधे सीधे इश्क करो भाई। इसने कहा है कि तुमसे माशूक की याद आए तो आसमान की तरफ देखकर तारे गिनने लग जाओ, इसकी याद ने जोर मारा तो अपना गरेबान खाने के लिए बैठ जाओ। मालूम है कपड़ा कितना महंगा हो गया है, सीधे सीधे माशूक के पास जाते क्यों नहीं, अपने दिल का मुद्दा बयान क्यों नहीं करते। आशिक मुद्दिल और डरपूक हो तो ऐसे ही चोटले करके अपने दिल को बहलाता रहता है। मैंने कहा उर्दू अदब पर तो तुम्हारी बड़ी गहरी नजर है। बोली अब जो कोई उसकी तरफ नजर उठाकर देखता ही नहीं तो सोचा कि क्यों ना मैं ही नजर रखूं। पूछा दाग दहलवी के कलाम के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल। बोली उनका कलाम गाने के चक्कर में अच्छी खासी बीवियां तबाह बन गई, मुझे तो तबला और सारंगी के बगैर उनका कलाम समझ में नहीं आता। पूछा और हमारे पानी बधाई होनी। बोली उनके गम पर बेपनाह हंसी आती है, अजीब मजा का गम था। और मौलाना आजाद बोली जिंदगी भर ठाट से अरबी लिखते रहे और लोग उसे उर्दू समझ कर पढ़ते रहे। अरबी के किसी अदीब को उर्दू में शायद ही इतनी शोहरत मिली हो। मैंने कहा ये बताओ तुम्हें उर्दू की किताबें कैसी लगती हैं। हाँ कैसी ये बताओ कैसी। बोली उर्दू का मुसनफ और शायर अपनी किताबों के दीवाचों में बात बात कर इस कदर शुक्रिया क्यों अदा करता है। पब्लिशर और सरपरस्तों वगैरह का शुक्रिया तो खैर फिर भी बर्दाश्त किया जा सकता है, लेकिन उर्दू का मुसनफ उस साइकिल रिक्शे वाले का भी शुक्रिया अदा करने पर मजबूर नजर आता है जिसमें बैठकर वो किताब की प्रूफ रीडिंग करने के लिए जाया करता था। इसका शुक्रिया अदा करने से तो यही गुमान होता है कि उर्दू का मुसनफ साइकिल रिक्शा वाले को किराया भी अदा नहीं करता, तभी तो इतना गिड़गिड़ाकर और हाथ जोड़कर ममनून होता रहता है। मैंने तो यहाँ तक देखा है कि एक शायर ने अपने मजमूए कलाम की इशात के लिए चमड़े के एक व्यापारी का यौ शुक्रिया अदा किया था, जैसे चमड़े का ये व्यापारी ना होता तो उर्दू अदब दर बदर की ठोकरें खाता होता और वो भी नंगे पाँव। भैया चमड़े का कारोबार और चमड़ी का कारोबार दो अलग अलग चीज़ें हैं। तुम अपनी शायरी में चमड़ी का कारोबार करते हो, फिर चमड़े के व्यापारी को इसकी सारी खबासतों के साथ अदब में क्यों ले आते हो। मैंने कहा क्या तुम ये चाहती हो कि उर्दू के अदीब और शायर किसी का शुक्रिया ना अदा करें। बोली शुक्रिया अदा करना अच्छी बात है, लेकिन असल में जिसका शुक्रिया अदा होना चाहिए उसका तो अदा करो। मैंने पूछा मसलन किसका। शर्मा कर बोली मुझे तो कहते हुए लाज सी आती है, उर्दू के अदीबों और शायरों को तो अब मेरे सिवा किसी और का शुक्रिया अदा नहीं करना चाहिए, क्योंकि अब मैं ही उनकी किताबों में पाई जाती हूँ, वरना उन्हें पूछता कौन। लेखकों की मल्लिका की बात बिल्कुल सच्ची थी। मैंने घबरा कर कहा तुम बिल्कुल ठीक कहती हो, अगली बार अगर मेरी कोई किताब छपी तो इसमें तुम्हारा शुक्रिया ज़रूर अदा करूँगा। हंसकर बोली इतनी सारी बातचीत के बाद भी तुम अपनी किताब छपाओगे, बड़े बेशर्म और ढीठ आदमी हो, मर्जी तुम्हारी। वैसे मेरा शुक्रिया अदा करने के बजाय अगर किताब ही मेरे नाम डेडिकेट कर दो तो कैसा रहेगा। ये कहकर दीमकों की मलिका कुलिया के मीर की गहराइयों में कहीं गुम हो गई और मैं लाइब्रेरी से बाहर निकल आया। तो ये एक मैंने फैंटेसी लिखी थी, तो अभी अकबर साहब ने यह कहा ये वो कर दूँ या कोई दूसरा जी नहीं। एक तो आपने कहा था वो यहाँ जो और कोर्स में शामिल है वो बाद में मैं एक साथ आई राइट यू नो ट्रैवलॉग्स ऑल्सो राइटिंग So I wrote a travelogue about Japan when I visited Japan in 1980, and I wrote a small, piece about an umbrella which I got by the UNESCO people there when I was in Tokyo. So this umbrella created lots of problems for me, and then I thought I should write about this. तो इसका उन्मान है यूनेस्को की छतरी। वो हमें टोक्यो में दूसरे दिन मिली और हमने उसी दिन अपनी बीवी को खत लिखा। वो हमें आज मिली है, देखने में कुछ खास नहीं मगर फिर भी अच्छी है। अब हमें उसी की सोबत में टोक्यो के शबों गुजारने हैं और उसी के साए में रहना है। 8 दिन बाद हम अपने होटल में गहरी नींद से लुत्फ ले रहे थे कि फोन की घंटी बजी।
नींद से जाकर फोन का रिसीवर उठाया तो पता चला कि हिंदुस्तान से फोन आया। दूसरी तरफ से हमारी बीवी की आवाज़ आई तो हमने बेसाख्ता पूछा, हेलो कैसी हो, खैरियत से तो होना। हमारी बीवी ने कहा, मेरी खैरियत जाए भाड़ में, पहले ये बताओ इस वक्त कमरे में अकेले हो या वो भी तुम्हारे साथ। हमने आंखें मलते हुए पूछा, वो कौन, मैं तो कमरे में अकेला रहता हूँ, कैसी बातें करती हो, मेरी गरीबुल वतनी का तो लिहाज करो, फिर ऐसी बातें करने के लिए कई समंदर पार से फोन मिलाने की क्या जरूरत है। बोली, ये तुम्हारी आवाज में इतना खुमार क्यों है, एक अजीब सी मस्ती क्यों। हमने कहा, रात का 1:30 बजा है, तुम्हारे फोन की घंटी पर जागे, गहरी नींद में क्या इतना खुमार और इतनी मस्ती भी नहीं आएगी। बोली, बिल्कुल गलत, इस वक्त तो रात के सिर्फ 10 ही बजे। हमने बात को काट कर कहा, ठीक है हिंदुस्तान में 10 बजे होंगे मगर यहाँ तो रात का 1:30 बजा है। बोली, मुझे मालूम है कि अब तुम्हारा वक्त और मेरा वक्त कभी नहीं मिलेगा, मुझे पहले ही चुभा था, तुम्हारे लहजे की सरकारी बता रही है कि वो चंडाल अब भी तुम्हारे ही कमरे में। हमने गुस्से से कहा, ये क्या मजाक है, तुम किस चंडाल का जिक्र कर रही हो, जापान में कोई चंडाल वंडाल नहीं रहे। बोली, अब तो तुम उधर ही के गुण गाओगे, इसीलिए तो मैं तुम्हारे जापान जाने के खिलाफ थी। सच बताओ वो कौन है जिसके बारे में तुमने खुद अपने खत में लिखा है कि वो तुम्हें टोक्यो में दूसरे ही दिन मिल गई थी, देखने में कुछ खास नहीं मगर फिर भी अच्छी है, और ये कि अब तुम्हें उसी की रिफाकत में टोक्यो के शबोर हो चुका है। हमने जोरदार फैसला लगाकर कहा, तुम सचमुच बड़ी भोली हो, टोक्यो में हमें दूसरे दिन जो मिली वो कोई हसीना नहीं बल्कि यूनेस्को की छतरी है। रॉ में शायद हम छतरी लिखना भूल गए और तुमने इसका रिश्ता औरत से जोड़ लिया। बोली, अच्छा तो ये छतरी है। हमने कहा, और क्या पूछा, अच्छा ये बताओ छतरी शादीशुदा है या गैर शादीशुदा है। हमने कहा, भला छतरियों की भी कहीं शादी होती है। बोली, इसका मतलब ये होगा कि शादीशुदा नहीं है, ये बताओ उम्र क्या है। हमने कहा, बड़ी पुरानी छतरी है, इससे पहले भी कई लोग इसे इस्तेमाल करते थे। बोली, है कुछ तो अपनी उम्र का लिहाज करो, अब तुम्हें कौन सी सारी चीज मिलेगी, मर्द की जात ही ऐसी रस्सी जल जाती है पर बल नहीं। फिर अपने लहजे में गमगीनी तारीफ करते हुए बोली, खुदा के लिए राह रास पर आ जाओ, तुम्हारी औलाद अब शादी के काबिल हो रही है और तुम्हें अभी नई नई छतरियों की तलाश। हमने कहा, तुम्हारा इल्जाम बिल्कुल गलत है, यहाँ ऐसा कोई सिलसिला नहीं, मैंने अपने खत में जिसका जिक्र किया है वो सचमुच छतरी है, कहो तो तुम्हारे सर की कसम खाता हूँ जिसे मैंने हमेशा अजीज रखा है। बोली, अच्छा तो तुम मेरे सर की इज्जत करते हो, तभी तो मेरे सर पर एक नई छतरी ला रहे हो। ये कहकर हमारी बीवी ने धड़ से फोन रख दिया और हिंदुस्तान से थोड़ी देर के लिए अचानक जो हमारा रिश्ता बन गया था वो टूट गया। नींद कोसों दूर भाग गई, हमें हिंदुस्तान छोड़े हुए 11 दिन हो गए थे, कोफ्त होती रही कि यूनेस्को की छतरी ने कामखा गड़बड़ कर दी, वरना हमें अपनी बीवी से कितनी अहम और जरूरी बातें करनी थी। अपने वतन का हाल पूछना था, ये जानना था कि हमारे बगैर हिंदुस्तान कैसा लग रहा है, क्या ये अब भी तरक्की कर रहा है, हमारे पीछे सूरज वक्त पर तुलू हो रहा है या नहीं, कहीं हमारे बगैर चांद की रोशनी मान तो नहीं पड़ गई। इन जरूरी बातों के अलावा कुछ गैर जरूरी बातें भी करना थी, मसलन हमारे निकलते वक्त पकवान की गैस खत्म हो गई थी या आई या नहीं, एक दोस्त को मिट्टी का तेल इकट्ठा करके पहुंचाने के लिए कहा था ये मिला या नहीं, बिजली कटने वाली थी कटी या नहीं, हम जब चले थे तो आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर का तकरूर जेरे तस्बिया था, इसका तस्बिया हो गया या हमारी वापसी का इंतजार किया जा रहा है। ऐसे ही कई बातें थी मगर यूनेस्को की छतरी ने टांग अड़ा दी। बीवी पर सब गुस्सा भी आया कि मोहतरमा की औलाद अब शादी के काबिल हो गई है, लेकिन अब तक हम पर शक करने की आदत नहीं गई, औरत की जात ही ऐसी होती है, रस्सी जल जाती है पर बल नहीं जाता। नींद उचट गई तो बस उचटती चली गई, घड़ी देखी तो 3 बज रहे थे, कमरे की खिड़की खोली तो टोक्यो की सड़कों को बदस्तूर बसूर पाया, खिड़की से नजर हटाई तो मेज के बराबर रखी हुई यूनेस्को की वो छतरी नजर आ गई जो फसाद की असल जड़ थी। 10 दिन पहले हम यूनेस्को के सेमिनार के इफ्तिताही इजलास में पहुंचे थे तो यूनेस्को की अहदेदार मिस जो ने हमें कई चीज़ें देने के बाद कहा था, मैं ये छतरी भी आपको सौंप रही हूँ, टोक्यो का मौसम बड़ा गैर यकीनी होता है, किसी भी वक्त बारिश हो सकती है, इस छतरी को हमेशा अपने पास रखिए, दूसरी चीज़ें तो अब आपकी दादी मिलकर बन गई,
लेकिन ख्याल रहे ये यूनेस्को की मिल्कियत है, जब तक जापान में रहे इसे अपने पास रखें और जाते हुए इसे हमें वापस दे जाएंगे। हमने मिज़ो के हाथ से छतरी को लेते हुए कहा, मिज़ो हमने हमेशा छतरी के इस्तेमाल से गुरेज किया है, बरसात तो हमारे पास भी होती है लेकिन हम भीगने को ज़्यादा तरजीह देते हैं या मौका पाते ही दूसरे की छतरी के नीचे घुस जाते हैं। गरीब आदमी की ज़िंदगी बहर तौर गुजर जाती है, छतरी को हर जगह अपने साथ टंगाए फिरना हमें पसंद नहीं। छतरी तो फिर छतरी है, हम तो अपनी बीवी को भी कभी अपने साथ ले जाने के रवाना हैं। मिज़ो ने हंसकर कहा, 35 दिन इस छतरी को अपने साथ रखिए, हिंदुस्तान जाने के बाद आप शायद अपनी बीवी को छतरी के बदल के तौर पर रखने लग जाएंगे। आदत और संगत बड़ी बुरी चीज़ होती है। हमने कहा, आगे का हाल हम नहीं जानते, क्योंकि ये यूनेस्को की मिल्कियत है इसीलिए छतरी की हिफाजत करने की पूरी कोशिश करेंगे। ये प्लास्टिक की छतरी थी जिसके मुठ पर गम टेप से चिपका हुआ हमारा नाम था, मिस्टर हुसैन इंडिया। हूबहू ऐसी ही छतरियाँ सेमिनार के दीगर डेलीगेट्स के भी हवाले की गई थी। हम इस छतरी को लेकर कॉन्फ्रेंस रूम में आए तो यूँ लगा जैसे हमारे पैरों तले से ज़मीन निकली चली जा रही। जापान के जंगलों के शोर आपाल छठों से यह हमारा पहला वास्ता था। हम छतरी को छोड़कर भागना चाहते थे कि एक जापानी दोस्त ने कहा, जंगलों के ऐसे झटकों पर यह छतरी छोड़कर भागना मना है, ये तो रोज़ का मामूल है, कब तक आप भागेंगे और कहां तक आप भागेंगे। सेमिनार के दूसरे डेलीगेट भी परेशान थे, बल्कि श्रीलंका के डेलीगेट मिस्टर जयाकोडी तो इतने खौफजदा हो गए कि घबराहट में अचानक की यूनेस्को की छतरी को खोल कर खड़े हो गए। लंदने का जोर थमा तो हमने मिज़ो से कहा, बीबी हमें आसमान से आने वाली बलाओं से बिल्कुल डर नहीं लगता, पलक के कदर रफ्तार से हमारी बड़ी पुरानी आशनाई है, हमें कोई ऐसी छतरी दीजिए जो हमें ज़मीन के नीचे से आने वाली बलाओं से महफूज रख सके। जापान इतना तरक्की याफ्ता मुल्क है, आपने ऐसी छतरी ज़रूर ईजाद की होगी। वो मुस्कुरा कर चली गई तो श्रीलंका के मिस्टर जयाकोडी थर थर काँपते हुए हमारे पास आए और कहने लगे, मिस्टर हुसैन मैं कल ही जापान से चला जाऊंगा, मुझे ऐसा दहलाने वाला सेमिनार नहीं चाहिए, अगर ये रोज़ का मामूल है तो मैं यहाँ बाकी दिन कैसे गुजारूंगा। श्रीलंका में मेरे दो छोटे और मासूम बच्चे हैं, उनकी एक मासूम माँ भी है, उनका क्या होगा। हमने कहा, मिस्टर जयाकोडी आप तो फिर भी मजे में, हमारे तो 4 बच्चे हैं, ये और बात है कि आपके बच्चों की तरह मासूम नहीं है, एक बीवी है जो इत्तेफाक से मासूम है और फिर ऊपर से ये यूनेस्को की छतरी भी अब हमारे साय में आ चली आई है। साहिबों हम जापान को ज़रा इत्मीनान के साथ देखना चाहते थे लेकिन हमारी ये कायद महज इसलिए पूरी नहीं हुई कि यूनेस्को की छतरी हमारे साथ थी। महज इस छतरी की खातिर हमें एक ही मुकाम को 2-2 मरतबा देखना पड़ता था। पहली मरतबा इस मुकाम को देखने जाते थे और दूसरी मरतबा इस मुकाम से अपनी भूली हुई छतरी को वापस लाने के लिए जाते थे। जापान रेडियो भी 2 मरतबा गए, एक मरतबा अपना इंटरव्यू रिकॉर्ड कराने और दूसरी मरतबा अपनी छतरी को वापस लाने के लिए। जापान की जनाना यूनिवर्सिटी में भी 2 मरतबा गए, एक मरतबा अपना खैरमकदम करवाने के लिए और दूसरी मरतबा अपनी छतरी को वापस लाने के लिए। अगरचे थाईलैंड की डेलीगेट मिस परिनिया का ख्याल था कि हम जानबूझकर जनाना यूनिवर्सिटी में अपनी छतरी भूल आए थे ताकि वहाँ एक बार और जाने का बहाना आ सके, उनका कहना था कि हमारी भूल भी बड़ी सोची समझी होती है, ताहम इतना जानते हैं कि जनाना यूनिवर्सिटी से अपनी भूली हुई छतरी को वापस लाने के लिए हम जिस कदर खुशी खुशी गए थे कहीं और नहीं गए, बल्कि दूसरी मरतबा भी इस छतरी को वहीं छोड़े आ रहे थे। बुरा हो यूनिवर्सिटी के अहदेदार का कि हमारे दबे पाँव वापस जाते वक्त पुकार कर कहा, मिस्टर हुसैन आप जिस छतरी को लेने आए हैं उसे फिर भूले जा रहे हैं। हमने बादल नाखास्ता अहदेदार का शुक्रिया अदा किया और रास्ता भर उनके तेज हाफिजे को पहुँचते आए। इस छतरी को हम कहाँ कहाँ भूले इसका हिसाब बताना दुश्वार है। हम इसे लेकर योकोहामा गए, ओमिया गए, नारा गए, क्योटो गए और हर जगह इसे भूले, मगर ये फिर भी हमें वापस मिल गई। टोक्यो के हॉलीडे इन होटल का कमरा खाली करके हम बाहर निकल आए। कुछ देर बाद याद आया कि हमारी छतरी तो हॉलीडे इन में ही रह गई है। भागम भाग वापस गए तो देखा कि कमरे पर एक नौजवान जोड़े ने कब्जा कर लिया। नौजवानों की सरगर्मियों में खलल डालकर अपनी छतरी वापस हासिल की तो इस लतीफे की सच्चाई पर ईमान लाना पड़ा कि एक बुजुर्ग हमारी ही तरह अपनी छतरी हॉलीडे इन के कमरे में भूल कर चले गए।
छतरी को वापस लेने के लिए हमारी ही तरह वापस आए तो देखा कि हनीमून मनाने के लिए आए हुए एक नौजवान जोड़े ने उनके पिछले कमरे पर कब्जा कर लिया है। क्योंकि हमसे ज़्यादा समझदार थे इसीलिए कमरे के दरवाजे पर कान रखकर अंदाजा लगाने लगे कि देखें जोड़ा क्या कर रहा है। उस वक्त लड़का लड़की से पूछ रहा था, डार्लिंग ये हनीली जुल्फें किसकी? लड़की बोली तुम्हारी। और ये हरनी जैसे आंखें किसकी? लड़की बोली ये भी तुम्हारी। और ये मोती जैसे दांत? लड़की बोली ये भी तुम्हारे। इन मुकालिमों को सुनकर बड़े मियाँ परेशान हो गए और चीख कर बोले, मियाँ बरखुदार, जब मामला छतरी तक पहुँचे तो ख्याल रहे कि ये तुम्हारी नहीं है। अवामुन्नास की इत्तला के लिए हम ये अर्ज करते चले कि जापान में क़ियाम के दौरान में हमें सिर्फ 2 मिनट के लिए छतरी को इस्तेमाल करने का मौका मिला था। गालिबन टोक्यो में हमारी आमद का ही फैसला था कि मौसम अचानक खुशगवार हो गया था। जापानी भी हैरान थे कि आखिर मौसम को क्या हो गया है। हम उन पर इस राज को फाश नहीं करना चाहते थे कि मौसम की यह खुशगवारी हमारी दे। एक दिन जरा सी बूंदाबांदी हुई तो हमने कहा चलो आज इस छतरी को इस्तेमाल करके देख लेते हैं। मगर वो थी जापानी छतरी, हमसे खुलने का नाम न लेती थी। एक जापानी की खिदमत हासिल करके छतरी खुलवाई, लेकिन इधर छतरी खुली और उधर बरसात रुक गई। चारों नाचार दूसरे जापानी की खिदमत हासिल करके छतरी बंद करवाई। जब इस छतरी के दोबारा हासिल करने के पीछे टैक्सी और ट्रेनों में खासी रकम खर्च कर चुके और जापान को छोड़ने में सिर्फ 8 दिन बाकी रह गए, तो एक दिन हमने छतरियों की दुकान पर इस छतरी की कीमत पूछी। पता चला कि 1000 येन की है। इसके बाद हमने उस रकम को जोड़ा जो हमारी गायब दिमागी के बायस इस छतरी पर खर्च हुई थी। मालूम हुआ कि कुल 5000 येन खर्च हुए। जब सेमिनार खत्म हुआ तो विदाई तकरीब के बाद हमने सीना तान कर बड़े फख्र के साथ इस छतरी को मिस जौ के हवाले किया, बल्कि जोश जुनू में फारसी में यहाँ तक कह दिया कि सिपरदम बताओ माए खीसरा। मिस जौ ने हंसकर कहा, मिस्टर हुसैन, अब आप हिंदुस्तान जाकर अपनी बीवी को भी इसी तरह साथ रखेंगे जिस तरह यहाँ छतरी को रखा करते थे। हमने कहा, मिस जौ, इस छतरी की वजह से अब तो हमें सचमुच किसी को साथ रखने की आदत हो गई है। हम तो कहते हैं कि इस छतरी ने जापान में हमें अपनी बीवी के न होने का एहसास ही न होने दिया। ये अब छतरी नहीं, सचमुच हमारी बीवी बन गई है। और ज़रा देखिए तो सही कि हमने इसे कितना कम इस्तेमाल किया है, 35 दिन में सिर्फ एक बार। मिस जौ ने हंसते हंसते इस छतरी के मुठ पर से गम टेप को छीला और हमारा नाम निकाल दिया। हमारे दिल पर एक बिजली सी गिरी। तड़प कर बोले, मिस जौ, इस छतरी पर से हमारा नाम जरा आहिस्ता निकालिए, दिल पर चोटें से पड़ रही हैं। इतना कहने के बाद न जाने क्यों हमारी आंखों में आंसू आ गए। हमें टोक्यो से हिंदुस्तान वापस आए कई दिन बीत चुके हैं, लेकिन ये छतरी अब भी हमारे जहन में खट से खुल जाती है। अगरचे हम इसे खोलना नहीं जानते थे, न जाने कौन इस छतरी को हमारे जहन में खोल देता है। ये छतरी जो टोक्यो के बाजारों में हमारे साथ रहती थी, ये छतरी जिसकी मदद से हमने योकोहामा के समंदर की रेत पर न जाने क्या क्या शक्लें बनाई थी, माउंट फ्यूजी के दामन में ये हमारी रफीज थी, जापान के देहातों की गर्द इस पर जमी थी, नारा के पगोदों में यह हमारी हमरिकार थी, क्योटो के गेशा घरों में यह चश्मदीद गवाह के तौर पर हमारे साथ थी। इस छतरी के साए में अब कितनी जवान यादें पल रही हैं। हमें यूँ लगता है जैसे हम जानबूझकर इस छतरी को टोक्यो में भूल आए हैं ताकि इसे लेने के बहाने फिर टोक्यो जा सके, ताकि जज्बों के सिलसिले फिर जोड़ें, यादों की कड़ियाँ फिर मिलाएं, लम्हों के मोती फिर पुरोएं, अरमानों के धागों से फिर नई नई दास्तानें बुनें। ऐ यूनेस्को की छतरी, हमारी हमदम, हमारी रफीक, उदास न होना, हम तुझे दोबारा हासिल करने के लिए फिर आएंगे। हमारी राहों में आंखें बिठाए रखना, क्या जब कि अब की बात हम बादल बनकर तुझ पर बरसने आ जाए। बस आपने कहा है कि मैं वो इनके कोर्स में जो शामिल है वो भी मैं पढ़ दूँ। असल में साहब हैदराबाद हंसता बहुत है, आई बिलोंग टू हैदराबाद, और हैदराबाद के हंसने का एक अलग ही ढंग होता है, बहुत अलग ढंग होता है हैदराबाद में। तो सब ये मैंने कहा कि अब लोग अक्सर कहते रहते हैं कि गले में जाने वालों के गले में दर्द होता है,
हैदराबाद के एक मशहूर गाने वाले विठल राव बहुत अच्छे गजलें गाते, तो एक दिन मैंने एक बड़ी जी से कहा कि साहब ये बहुत अच्छा गाते हैं, इसके गले में बड़ा दर्द, तो कहने के साहब ये इलाज क्यों नहीं करवाता, वैसे ही इलाज कराते। तो इस तरह की बातें हैदराबादियों के यहाँ, बल्कि मैंने एक बड़ी जी से अभी हाल में पूछा किसी महफिल में कि आपकी उम्र क्या, गलती से वो पूछना तो नहीं चाहिए, औरतों की उम्र तो नहीं पूछना चाहिए, और मैंने गलती से पूछ लिया कि आपकी उम्र क्या है, तो बड़ी थोड़ी देर शर्माई, फिर उसके बाद पूछा कि आपको कितनी चाहिए। मैं बाद में आपसे बातचीत सवाल वगैरह होंगे तो बाद में करूँगा, मगर चूँकि अकबर साहब का हुक्म है कि मैं ये भी पढ़ूँ जो इन्होंने अपने कोर्स में शामिल रखा है, तो ये अपने हिसाब से इन्होंने रखा हो वो होगा जाहिर के भी बच्चों को पढ़ाने के लिए क्या, तो वो मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। इसका एक बैकग्राउंड ये है कि एक साहब आर्कियोलॉजिस्ट के बारे में है, ये एक मशहूर आर्कियोलॉजिस्ट, उनको भी ध्यान में रख के मैंने किया था कि उन्हें हमेशा पुरानी चीज़ें पसंद आती, आर्कियोलॉजिकल सर्वे के भी वो थे। तो इसका अनुमान है लौट पीछे की तरफ, काजी जियासुद्दीन से पहली बार मैं काफ़ी हाउस में मिला था, काफ़ी हाउस के सिवा उनसे कहीं और मुलाकात हो भी नहीं सकती, क्योंकि नापसंदीदा अशखाज सिर्फ काफ़ी हाउस में ही पाए जाते हैं। मेरे एक दोस्त ने काजी जियासुद्दीन से मेरा तारुफ कराते हुए कहा, इनसे मिलिए, ये काजी जियासुद्दीन है, मशहूर माहिर आसार कदीमा, मतलब आर्कियोलॉजिस्ट। मैंने मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया तो मेरे दोस्त ने उठक कर मेरे हाथ को पकड़ते हुए कहा, ये क्या गजब करते हो, यह क्या तुम्हें नहीं मालूम कि काजी साहब किसी से मुसाफा नहीं करते, उनके सीधे हाथ ने 1948 में हिंदुस्तान के आखिरी वायसराय और पहले गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन से पहला और आखिरी मुसाफा किया था। इसके बाद से अब तक उन्होंने इस तारीखी मुसाफे को अपने हाथ में महफूज रखा है, वो इस तारीखी और जोग्राफियाई मुसाफे को हम जैसे नथू खैरों के मुसाफों से बर्बाद नहीं करना चाहते। मैंने काजी गयासुद्दीन के हाथ में छुपे हुए मुसाफे की तरफ देखने की कोशिश की, मगर मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दिया। काजी साहब मेरा मतलब समझ गए और बोले, मियाँ ये मुसाफा तुम्हें यौन नंगी आँख से बिल्कुल नहीं दिखाई देगा, इसके लिए तो एक माहिर आसार कदीमा की आँख दरकार है, ऐसी आँख जो आगे नहीं पीछे की तरफ देखती हो। कहने को तो इस वक्त मैं 20वीं सदी के इस काफी हाउस में बैठा हुआ हूँ, मगर मेरी उल्टी आँखें पानीपत के मैदान में घोड़ों को दौड़ते हुए देख रही है, नादिर शाह का कत्लेआम मेरी आंखों के सामने हो रहा है, देखते नहीं मेरी आंखों में कितना खून उतर आया है, और ये देखो कि बाबुल नैनवा की सैकड़ों बरस पुरानी तहजीब अब मेरी आंखों में अगड़ाइयाँ लेने लगी हैं। फिर आँख मारकर उंगली से इशारा करते हुए बोले, वो देखो एम्फी थिएटरों में हसीनाएं किस शान से चहलकदमी कर रही हैं। मैंने उनकी उंगली की सीध में देखा, वहाँ चंद हिप्पी लड़के और लड़कियाँ चरस और भंग से पारित होने के बाद कुछ फेलियों में मसरूफ थे। मैंने कहा, काजी साहब आपकी ये उल्टी बिनाई तो बहुत तेज है, एक ही नज़र में पानीपत के मैदान, बाबुल नैनवा की तहजीब और रोम के एम्फी थिएटरों को भुगता लेती है। बोले, मियाँ इस मखसूस बसारत को हासिल करने के लिए आदमी को बड़ा रियाज हासिल करना पड़ता है, ये बसारत बजोर बाजूनी है। ये कहकर काजी गयासुद्दीन ने अपनी आंखों पर से वो ऐनक उतार दी जिसके फ्रेम में सोडे की बोतलों के पेंदे जुड़े हुए थे। ऐनक के उतरने का एक फायदा ये जरूर हुआ कि अब की बार मेरी बसारत ठीक हो गई और उनकी एक मसनूई आंख मुझे साफ दिखाई देने लगी। मैंने दबी जबान में कहा, आप ऐनक उतारते हैं तो उल्लू की तरह दिखाई देते हैं। बोले, अगर मैं ऐनक ना उतारूं तो आप मुझे उल्लू की तरह दिखाई देते हैं। मैंने बात का रुख मोड़ते हुए कहा, काजी साहब काफ़ी पीने के बारे में आपका क्या ख्याल है। मेरे दोस्त ने फिर मदाखलत करते हुए कहा, देखते नहीं काजी साहब के सामने काफ़ी का वो प्याला रखा हुआ है जो उन्होंने सुबह में मंगवाया था। काजी साहब माहिर आसार कदीमा है ना, इसीलिए सुबह काफ़ी हाउस आते ही वो काफ़ी मंगवा लेते हैं और इसे उस वक्त तक नहीं पीते
जब तक कि काफी में आसार कदीमा नमूनदार ना हो जाए। और मैंने काफी के प्याले में ढक कर देखा, वहाँ सचमुच आसार कदीमा नमूनदार हो गए और काफी की सतह पर तारीख की एक दबीज और सियाह तह जम गई थी। इस मुलाकात के बाद काजी साहब से फिर हर रोज मुलाकात होने लगी। काजी साहब के साथ मुश्किल ये थी कि वो नए दोस्तों को मुंह नहीं लगाते थे और पुराने दोस्त उनको मुंह नहीं लगाते थे। ताहम उनके दोस्त उनसे घबराते बहुत थे, क्योंकि मशहूर था कि उनके दोस्त ने एक दिन उनकी बुराई की और दूसरे ही दिन काजी साहब ने ये इंकशाफ किया कि उनके दोस्त का घर जिस सतह अराजी पर वाक़ है उसके नीचे चंद्रगुप्त मौर्य के अहद की बाकियात दबी हुई है, जिन्हें खुदाई के जरिए बाहर निकाला जा सकता है। चुनाचे चंद ही दिनों में अपने दोस्त के घर की खुदाई का बंदोबस्त करा दिया। अगरचे इस खुदाई में कुछ भी नहीं निकला, मगर काजी साहब के दिल की हसरत तो निकल गई। वो हर पुरानी और बोचीदा चीज पर यूं झपटते थे जैसे बाज अपने शिकार पर झपटता है। सुना है कि काजी साहब ने 20 साल के अरसे में 2 शादियाँ की। दूसरी शादी के बाद वो पहली बीवी पर ज़रूरत से कुछ ज़्यादा ही मेहरबान रहने लगे थे। योगी फितरी तौर पर उन्हें खंडरात ही ज़्यादा भले रखते थे। सारा वक्त पहली बीवी के साथ गुजारते थे और दूसरी बीवी को उन्होंने ये कहकर टरका दिया था कि अभी उसके हुस्न को तारीख और ज़माने की गर्मी में तपना है और तपकर कुंदन बनना है। तपकर कुंदन बनने से उनकी मुराद ये थी कि उनके उसके चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ जाएँ और वक्त उसकी कमर को दोहरा बना दे। लेकिन इससे पहले कि ये बेचारी कुंदन बनती, किसी मंत्रे ने इसे काजी साहब के घर से खोद निकाला और मौजूदा तारीख के बाद दायरे में बहा दिया। हसरत उन गुंचों पे है जो बिन खिले हो जागे। जिंदगी के हर शोबे में काजी साहब का यही रवैया। किसी नई आलीशान इमारत को देखते तो बड़ी हसरत के साथ कहते, मियाँ जिंदगी आनी जानी चीज़ है, इस 4 रोज़ा जिंदगी में मुझे ये मौका कभी ना मिल सकेगा कि मैं इस इमारत को खंडर बनता हुआ देखूँ। तारीख के मजमून से मुझे महज इसलिए दिलचस्पी है कि तारीख ने दुनिया को बड़े बड़े खंडरात दिए हैं, जंग के मैदान दिए हैं और सुनने को बड़ी दिलचस्प कहानियाँ दी हैं। अब यही देखो कि एक बार जब मैं सफ़र करता हुआ पानीपत के मैदान से गुजरा तो पानीपत की सारी जंगें बैक वक्त मेरे अंदर लड़ी जाने लगी। वो घमासान का रन पड़ा कि कंडक्टर से मिन्नत समाजत करके बस रुकवाई, सफ़र रोक दिया। लेकिन इस मुल्क की बदकिस्मत ही देखो कि जिस मैदान ने हिंदुस्तान की तारीख का रुख मोड़ दिया था, वहाँ अब मुझे जाँ बजा भैंसे घूमती हुई दिखाई दी। फिर एक आह भरकर कहा, असल में हम लोग अपने माजी का एहतराम करना नहीं जानते। मैंने कहा, माजी के एहतराम से आपका क्या मतलब? क्या आप ये चाहते हैं कि पानीपत के मैदान में अभी जंगी लड़े जाए? बोले, जंग लड़ने के लिए इससे बेहतर कोई और मुकाम नहीं है। मैंने कहा, काजी साहब, आपकी ये मंतिक मेरे पल्ले नहीं पड़ी कि महज चूँकि हमारे पास एक मैदान है इसीलिए हम जंगे लड़ते रहे। तारीख में जंगे इसलिए लड़ी गई कि उनके लड़े जाने के बारे में पहले से फैसला हो चुका था। हर जंग अपने मुकर्रर वक्त पर होती है। आप जानते हैं कि पहली जंग अजीम के बाद तीसरी जंग अजीम नहीं लड़ी गई बल्कि दूसरी जंग अजीम ही लड़ी गई। काजी रियासुद्दीन बोले, मियाँ तुम्हारे साथ मुश्किल ये है कि तुम हमेशा भटक जाते हो। मैं बड़ी जंग की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं असल में ये कहना चाहता हूँ कि ये जो हम आए दिन अपने घर के अपराध और दोस्तों से छोटी मोटी लड़ाइयाँ लड़ते रहते हैं, उन्हें पानीपत के मैदान में जाकर लड़ा जाए। इस मैदान में लड़ने का लुत्फ ही कुछ और है। इस तरह हम अपनी माजी को भी ताज़ा करते रहे, याद को ताज़ा करते रहेंगे और पानीपत के मैदान की अहमियत भी बनी रहेगी। अंग्रेज को देखो कि वो अपने माजी की किस तरह हिफाजत कर रहा है। मैंने कहा, तभी तो अब उसके पास सिर्फ माजी ही माजी रह गया। काजी साहब पर तारीख के ऐसे दौरे अक्सर पढ़ते रहते हैं। अपनी उस्ताद तबाह के बाद उन्हें 20वीं सदी के वाकयात और 20वीं सदी के इंसान से मुतलक दिलचस्पी नहीं है। उनकी दिलचस्पी 18वीं सदी के उस परे से शुरू होती है और उल्टी चलती हुई ज़माने माखबल तारीख में पहुंच जाती है। हल हो गई कि 1857 के इनकलाब को भी वो खातिर में नहीं लाते। कहते हैं, भाई ये तो कल की बात मालूम होती है। दुनिया ने 2 बड़ी जंगें लड़ी, लेकिन वो अब भी राजा पुरत और सिकंदर आजम की जंग में जुटे हुए। एक दिन मुझे एक भाला दिखाकर कहने लगे, ये वही भाला है जिसे राजा पुरस ने सिकंदर आजम पर फेंका था, मगर राजा पुरस का नशाना खत्म हो गया और ये आपके लग गया। मैंने फौरन कहा, बोले आप मजाक ना कीजिए, अगर इस भाले का निशाना खत्म ना होता तो आज हिंदुस्तान की तारीख बिल्कुल मुख्तलिफ होती। एक दिन काजी साहब मुझे अपने घर ले गए
तंगोतारी गलियों से जब हम गुजरने लगे तो मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे हम हड़प्पा व मोहनजोदड़ो के सदियों पुराने रास्तों से गुजरने लगे हैं। काजी साहब का घर घर नहीं बल्कि अच्छा खासा मकबरा था। जब ये मुझे अंदर ले जाने लगे तो मैंने पूछा, काजी साहब यहाँ कौन दफन है? बोले, दफन है भाई साहब, ये मेरी रिहाइश गाह है। मैंने कहा, रिहाइश को गाह को छूकर देखने की कोशिश मैंने रिहाइश गाह को छूकर देखने की कोशिश की तो मुझ पर थोड़ी सी रिहाइश गाह आन गिरी। काजी साहब ने फौरन मुझे परेड खींचते हुए कहा, बरखुदार, आसारे कदीमा को इस तरह नहीं देखा जाता, इसके भी कुछ आदाब होते हैं। मैंने पूछा, काजी साहब क्या आपने इस घर को भी खोद निकाला है? बोले, ये घर मेरे दादा के परदादा ने उस वक्त बनाया था जब औरंगजेब ने गोलकुंडे के किले का महासरा कर लिया था। उस वक्त अब तक इस घर की कहीं कोई मरम्मत नहीं की गई। ये खालिश आचार्य कदीमा वाली इमारत है। गोलकुंडे की किले की ईंट से ईंट बच गई मगर इस घर की बुनियादें अभी मजबूत हैं। हम लोग जरा और आगे बढ़े तो छत में से आचार्य कदीमा का कुछ हिस्सा मेरे सर पर आ गिरा। मैंने छत की तरफ देखा तो वहाँ चंद चिमगादड़े काजी साहब की बिनाई की तरह उल्टी लटकी हुई थी। फिर वो मुझे एक बड़े कमरे में ले गए जिसे वो बार बार दीवान खाना कह रहे थे। इसमें पहुंचकर मुझे यूँ लगा जैसे मैं सैकड़ों बरस पहले की दुनिया में पहुंच गया हूँ। आप तो जानते हैं कि जब मुसबरी ने तरक्की नहीं की थी तो उस वक्त इंसान चीनी मिट्टी की बनी हुई रिकाबियाँ और इसी खिमाश के दीगर बर्तन तजीन व आरइश की खातिर दीवारों पर लगाता था। काजी साहब के दीवान खाने में चारों तरफ दीवारों पर रिकाबियाँ टंगी हुई थी। हालांकि उनका सही मुकाम डाइनिंग टेबल होना चाहिए था जो काजी साहब के पास नहीं था, मगर बाद में मुझे एहसास हुआ कि काजी साहब ने दीवारों पर उन रिकाबियों का प्लास्टर चढ़ाकर ठीक ही किया था क्योंकि जहाँ जहाँ प्लेट टंगी थी वहाँ वहाँ तारीख ने दीवान खाने की दीवार में सुराख डाल दिए थे। मैं बड़ी देर तक इन रिकाबियों को देखता रहा और सोचता रहा कि अगर कुदरत ने खाली रियासुद्दीन को खाने पीने की नेमतों से नवाजा होता तो फिर ये रिकाबियाँ दीवार पर उल्टी न लटकी रहती। दीवान खाने के चारों कोनों में चंद बेतरतीब पत्थर पड़े थे। इन पत्थरों के बारे में काजी साहब का कहना था कि ये वही पत्थर हैं जो कभी बाबुल और नैनवा की इमारतों में जोड़े हुए थे। इन पत्थरों ने कई तहजीबें देखी हैं, कई इनकलाबात देखे हैं और कई जलील कदर हस्तियाँ देखी हैं। और अब आपको देख रहे हैं, मैंने फौरन कहा। दीवान खाने में एक अलमारी भी रखी हुई थी जो लकड़ी की बनी हुई थी। उस अलमारी के पट में कभी शीशे भी लगे होंगे मगर अभी टूट चुके थे, मगर उनमें रखी हुई चीज़ों की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि काजी साहब उन टूटे हुए पटों को मुखफल करते थे। वो मुझे अलमारी में रखी हुई चीज़ें दिखाने के लिए गए तो एक चूहा इसमें से निकल कर भागने लगा। काजी साहब बोले, आप जिस चूहे को देख रहे हैं वो कोई मामूली चूहा नहीं है। इस चूहे के ईरानी आबा व अड्डा दर्रे खैबर के रास्ते से हिंदुस्तान आए थे। ऐसे नजीबुद्दीन तर्कमैन चूहे अब आपको आमतौर पर नहीं दिखाई देते। मैं अलमारी में रखी हुई अजीब व गरीब चीज़ों को देख ही रहा था कि साजी साहब ने एक प्याला अपने हाथ में उठा लिया और बोले, लीजिए मैं आपको और एक नाजुक चीज़ दिखाऊँ, ज़रा इस प्याले को गौर से देखिए। यही वही प्याला है जिसमें आज से सैकड़ों बरस पहले सुकरात को जहर पेश किया गया था। मेरा तजस्सुस बढ़ गया, मैंने फौरन प्याले को हाथ में ले लिया, इसे उलट पलट कर देखने लगा, फिर उसे रोशनी में ले गया। प्याला चूँकि पुराना था इसलिए इस पर जा बजा मैल की तहें जमी हुई थी। मैंने एक जगह मैल को साफ किया तो मुझे एक तहरीर साफ दिखाई देने लगी। आप यकीन करें कि वो तहरीर यूनानी जबान में नहीं अंग्रेजी जबान में लिखी हुई थी और प्याले पर नहायत छोटे रूप में लिखा हुआ था, मेड इन इंग्लैंड। काजी साहब इस प्याले के बारे में एक लंबा चौड़ा लेक्चर देते रहे और मैं अंग्रेज़ों की सफाकी के बारे में सोचता रहा कि सुकरात को जहर देने के पीछे भी अंग्रेज़ों का हाथ था। अब आपकी जैसे अरे इजाज़त हो कुछ पढ़ना हो तो मैं हजरात के बारे में कुछ पढ़ सकता हूँ या बात कर सकता हूँ, जैसे सवाल कुछ किए जाए तो फिर बाद में इनफॉर्मली कुछ बहुत सी बातें हो सकती हैं। तो कुछ सवाल भी नहीं, मैं सब शायरी बिल्कुल
बल्कि मैं शायरों से बड़ा घबराता भी हूँ, एनर्जी से रहता हूँ। मेरे मजाक में एक मरतबा था, उर्दू में कोई शायर छोटा तो होता ही नहीं हमारे पास, जो भी होता है बड़ा वो, तो मैंने मजाक में हैदराबाद दिल्ली से एक रिसाला निकलता था 20वीं सदी, उसमें मैंने मजाक में एक इश्तिहार छपाया था कि मुझे किसी काम के लिए एक उर्दू के छोटे शायर की ज़रूरत है, बहुत अच्छा मुआवजा दिया जाएगा, एक भी दस्तार दिया जाएगा। तो छोटा शायर हमारे पास पैदा ही नहीं, हमारे पास कोई छोटा शायर जो है वो पैदा होता ही नहीं। और हमारे पास शायर ऐसे हैं जब हमारे यहाँ जब कोई गुजर जाता है हमारे दरमियान से, अभी जैसे अभी हमें परास का जिक्र हो रहा था कि उनके खला को पुर करना जो है वो बड़ा मुश्किल है, मगर हमारे यहाँ बाज़ ऐसे भी शायर हैं जो मरने के बाद तो ये तो बड़ा खला पैदा करते हैं, कोई बात जिंदा रह के भी खला पैदा करने के काबिल है। तो मतलब लगता है वो जब जिंदा रह के शेर कहते रहते हैं तो खला भी पैदा होता रहता है अंदर। तो बहरहाल मैं आपका जैसे एक तो शुक्रगुजार हूँ, या हैदराबाद वाला मैं बाद में सुनाऊँगा, कुछ सवाल अगर आप करना चाहें, या मैं अपनी मिजानीगारी के बारे में कुछ एक दो तीन पैराग्राफ पहले इसमें सुना दूँ, बाद में जैसे क्या ख्याल समझे जी। जो मैं मिजा निगार की हैसियत से या सटायर राइटर की हैसियत से जो मैंने अपनी ज़िंदगी शुरू की, तो दो तीन पैराग्राफ ताकि मेरी जो मेरा मैं जो ह्यूमर और सटायर को जो मैं समझता हूँ वो उसका जिक्र आ गया। उर्दू के एक अदना मिजा निगार की हैसियत से ये मेरा यकीन है कि जब तक हर इंसान को उसके हिस्से की सच्ची खुशियाँ और मसरतें नहीं मिल जाती, तब तक इस धरती पर दायमी अमन कायम नहीं हो सकता। कदीम वहशी इंसान के खैखे से लेकर आज के इंसान के खैखे तक तहजीब ने एक लंबा सफ़र तय किया, लेकिन जदीद माशरे के तजादात ने महजिब इंसान के खैखे के असली रूप को बदलना शुरू कर दिया। हमें जहाँ रोना चाहिए वहाँ हंस देते हैं, और जहाँ हंसना चाहिए वहाँ रो देते हैं। अहमियत सिर्फ हंसी की नहीं है, बल्कि इस बात की है कि कब हंसा जाए, कैसे हंसा जाए, कितना हंसा जाए और किस पर हंसा जाए। हमारा माशरा दिन ब दिन कुछ इतना तेज़ रफ्तार और पेचीदा होता जा रहा है कि हम जिंदगी की खुशगवारियों को फरामोश करते चले जा रहे हैं। परसों मैंने एक दोस्त को लतीफ़ा सुनाया, तो उसने लतीफे पर हंसने की बजाय अपनी घड़ी देखी और बोला, यार इस वक्त बहुत जल्दी में हूँ, तुम्हारे लतीफे के साथ इंसाफ नहीं कर सकूँगा, अगर तुम इजाज़त दो तो मैं इस लतीफे पर घर जाकर ज़रा इत्मीनान के साथ हंसने की कोशिश करूँगा। हजरात, मेरे कहने का मकसद ये है कि जब तक सच्चे मुहज़्ज़ब और मुखलिस इंसान के फैसे की दोबारा दरियाफ़्त नहीं हो जाती, तब तक यही होता रहेगा। इस सिलसिले में मिजा निगार बहुत कुछ कर सकते हैं। ज़राफ़त निगारी के लिए आदमी का ज़रीफ़ होना ही काफ़ी नहीं होता, बल्कि उसका बाज़त होना भी नहायत ज़रूरी होता है। ये एक हकीकत है कि हंसी ही दुनिया के सारे इंसानों की मादरी ज़बान है। इंसान चाहे उर्दू बोले या अंग्रेज़ी, फ्रांसीसी बोले या इतालवी, मगर जब वो हंसता है तो मुत्तफ़िका तौर पर एक ही लहजे और एक ही अंदाज से हंसता है। अलबत्ता हंसने की मिकदार, वजूहात, मौजूदात और ज़रूरियात मुख्तलिफ होती है, लेकिन वो हंसता तो इसी तरह सारी कायनात में इंसान ही ऐसा समाजी जानवर है जिसे कुदरत ने हंसी की दौलत अता की है। आपने महसूस किया होगा कि हिजर की लंबी रातों में बसा औकात कुत्ते भी आपके गम में बराबर के शरीक होकर न सिर्फ रोने लगते हैं, बल्कि आपके निजी हिजर के कर्ब को कर्ब से सारे मोहल्ले वालों को भी आगा करना शुरू कर देते हैं। आपने देखा होगा कि सुबह के वक्त पार्कों में, ये दिल्ली में अक्सर होता रहता है, योगा की क्लासें चलती हैं जिनमें एक मरहले पर अचानक कैसे लगाने की मशक भी शामिल होती है। जब सारे लोग किसी वजह या सबब के बगैर अचानक दीवानावार हंसना शुरू कर देते हैं, तो उन्हें देखकर कभी कभी ये गुमान होता है जैसे इन पर अचानक पागलपन का दौरा हो गया है। और ये कोई मजाक की बात नहीं है, बल्कि हकीकत है कि जो आदमी किसी वजह के बगैर हंसता है वो पागल ही होता है। ये ऐसा ही है, मैं ट्रेन के एक सफ़र में हमें एक ऐसा हम सफ़र मिल गया था जो वक्फे वक्फे से
एक हल्का सा कहका लगाकर खामोश हो जाया करता था। हमें उसकी दबानी सेहत और खुद अपनी सलामती की फिक्र लाहक हुई तो हमने उससे पूछ लिया, मियाँ कैदियत तो है कि तुम बार बार हल्का सा कहका लगाकर खामोश हो जाते हो। उसने अकलमंदी के साथ हमसे कहा, हुजूर मैं आपसे अच्छी तरह वाकिफ हूँ और इस वक्त मुझे आपके बाद मिजाइया मजामिन के दिलचस्प जुमले और वाक्यात याद आने लगे। इन पर ही हंस रहा हूँ। इसके इंकशाफ पर हमने खुश होकर कहा, अगर ये बात है तो तुम अधूरा कैसा लगाने के बजाय पूरा कैसा क्यों नहीं लगाते। बोला, जनाब आपके इन मजामिन को मैं बहुत पहले पढ़ चुका हूँ और इन पर जितना हंसा जा सकता है वो हंसी में पहले हंस चुका हूँ। अब इनमें से इतनी ही हंसी के निकलने की गुंजाइश बाकी रह गई है जो मैं अब निकाल रहा हूँ। और इसकी बनी बात को सुनकर हम लाजवाब हो गए। इनके ये मेरा जो आदमी कब हंसता है और कब रोता है उसकी पेश यास्ती करना बड़ा मुश्किल काम है। यो भी कैखों और आंसुओं के बीच बाल बराबर का फासला होता है। ये मैं कुछ अपने बेसिक जो मैंने कहीं लिखा था तो ये मैंने कहा कि मिर्ज़ा निगारी के बारे में या एक ह्यूमर राइटर को जिस तरह होना चाहिए या बुनियादी तौर पर मैं समझता हूँ कि ह्यूमर राइटर इज़ ए वेरी ग्लूमी पर्सन। ह्यूमर राइटर इज़ ऑलवेज ए वेरी ग्लूमी पर्सन। ही एब्जॉर्ब्स द सॉरोज़ एंड द ग्लूमी एटमॉस्फेयर ऑफ द सोसाइटी एंड द and then he laughs, you know, when he laughs at that point, तो हंसी तो जब ही सच्ची होती है, जो सच्चा कहता है तो उसी वक्त निकलता है। तो आप लोग कुछ सवाल करें तो मैं आखिर में वो हैदराबाद का जिक्र किया वो सुना के मैं खत्म कर देता हूँ।